बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। द टॉपिक फॉर डिस्कशन इज टाइप्स ऑफ प्लान्स इन प्लानिंग। देयर आर ऑलमोस्ट फाइव टाइप्स ऑफ प्लान्स हैव बीन गिवन ऑन डिफरेंट बेसिस। द फर्स्ट वन इज ऑन द बेसिस ऑफ यूज आर ऑब्जेक्टिव। द सेकंड इज ऑन द बेसिस ऑफ मैनेजेरियल लेवल्स। And the third one is on the basis of time. The fourth one is on the basis of scope or broadness. And the fifth one is on the basis of urgency. So the first one, that is on the basis of use or object. There are two types of plans on this basis of use or objective. And the first one is standing plan or another name that is ongoing, or it is also called repeatedly used plans. The second one is single use or special or ad hoc plans. So the first one, that is standing plans, these are we can say continuous or permanent type of plans, which are repeatedly in use, or they are used again and again in the organizations. For example, the objectives, strategies of the organizations and procedures, methods, these are called standing plans. The second one is single use or special or ad hoc types of plans. These are we can say temporary types of plans. They are used only once, and they are not repeated. Just like programs, just like budgets. So they are made once, and then they are disposed of. So coming to the second basis, that is on the base of managerial levels, there are three types: strategic planning. Strategic plannings are made for the whole organizations. The top management, they made the strategic types of planning. Suppose these kinds of planning are made for the growth, for the for the share market share, for diversification purposes, these type of strategic plans are made. The word strategy has been used for the first time for military purposes. So later on it was used for business purposes as well. The strategy means grand plans. So the strategic planning means grand planning for the for the whole organizations, and the top management, they made these types of plans. The second is administrative or tactical planning. The administrative or tactical plannings are made by the middle level management. They are 1 to 5 years time of duration plans, and these plans, they cover they are made to in consultation with the top management. The administrative or tactical plans are also called supporting plans of the strategic planning. The third one is operational or technical planning. Operational or technical plannings are made by the lower level management. These are made in consultation with the middle level management. And these are made for less than 1 year. The duration is, these are for 3 months, 6 months, or less than 1 year time of duration plans.
So the next is on the basis of time. There are three types of planning on the basis of time. The first one is long-term planning. These types of planning are made for 5 years or more than 5 years. And the top management made these types of plans. The second is medium-term planning, and that is 1 to 5 years of planning. And middle management made these kinds of plans. The third is short-term planning. Short-term planing means less than 1 year's planning, and lower management made these kinds of plans for the organizations. The next is on the basis of scope or partners. There are two types: organizational level plannings. These are called master plans. These are made for the whole organizations. The second is departmental level planning. These plannings are functional based plannings. Suppose planning for human resource department plans, or production and production department plans, just like marketing department plan, just like accounting department plan, and research and development department plans. Next one is on the basis of urgency, and here the contingency plans are there. The contingency plans means if the due to some changing circumstances, uncertainty, the original plans proves inadequate, so the alternate courses of actions are taken, and these contingency plans are made to cope the uncertain situation or urgency situations. Now coming to the very first one, and that is on the basis of use or objectives. We, dear students, we will discuss the first one in a little bit detail. So here there are two types of plans: standing plans and single use plans. Standing plans are also called ongoing plans, or they are also called repeatedly used plans. So what is the definition? So as per definition, standing plans are recurring in nature and are used number of times. These plans are made to guide managers in their decision making as well as in taking actions or problems. Here the author says that these are made for recurring purposes. Recurring means they are used again and again in other organizations, and these plans are made to guide managers. Yes, definitely. The managers get help from these plans, and they help them, the managers, in decision making as well as in taking actions on different problems relating to the organizations. There are a number of understanding plans, and those are the first one is vision. Vision is it describes what a company desires to achieve in the long run, generally in a time frame of 5 to 10 years or sometimes even longer. Dear students, ye hame ek broad idea, hame ek long term ka hame bata deta hai ki 5 saal baad, 10 saal, 15 saal baad where the organization will stand. What we will do after 10 years or 15 years or 20 years. तो एक विजन आपको बताता है, एक बर्ड्स आई व्यू आपको बताता है. एज यू नो स्टूडेंट्स,
देर आर टू व्यूज, बर्ड्स आई व्यू और फ्लॉक व्यू। बर्ड्स आई व्यू एक परिंदा जो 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 ऊपर उठता है और पूरा सारा जो उसके नज़र में होता है, जो एक ब्रॉड व्यू है। दूसरा एक फ्लॉक व्यू है जो तालाब के एक किनारे से दूसरे किनारे तक उसका सोच होता है। तो बर्ड्स आई व्यू एक विजन, जिस तरह अखबार ने शाहीन की मिसाल दी है। तो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एक विजन उसका होता है कि एक नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है कंट्री लेवल पे, तो वो कहता है कि मल्टी लेवल नेशनल लेवल पे एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनना चाहेगा जिस तरह सुजुकी है, टोयोटा है, ऐसे या गूगल कंपनी की तरह। ऐसा बड़े लेवल पे उसका एक विजन सेट करता है कि मैं 10 सालों या 20 साल के बाद इस तरह में पोजीशन में पहुंचूंगा। तो ये जो है विजन स्टेटमेंट होता है, ऑर्गेनाइजेशन इसको अपने लिए सेट करता है। दूसरा होता है मिशन स्टेटमेंट, या इसको पर्पस भी कहा जाता है। ये ऑर्गेनाइजेशन के बेसिक फंक्शन और टास्क को बता देता है कि ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक काम क्या है, पर्पस क्या है उसका। जहाँ पे हम ये क्वेश्चंस, हम ये होता है कि व्हाट टाइप ऑफ बिजनेस, व्हाई द ऑर्गेनाइजेशन इज गोइंग टू डू बिजनेस, एंड देन फॉर हुम द ऑर्गेनाइजेशन इज डूइंग बिजनेस, व्हाट व्हाई एंड फॉर एंड हुम टाइप ऑफ क्वेश्चंस को आंसर करता है। It identifies the basic function or task of an organization. For example, the purpose of a business is to earn money through production and distribution of goods and services. जिस तरह एक business का जो मकसद होता है, कोई भी organization आता है तो उसका main मकसद ये होता है कि to earn money through production, distribution of goods and services. जिस तरह college का एक मकसद है, purpose है, mission है कि students को educate करना, new generation को educate करना। That is the mission, the purpose. जो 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 हमें बताता है कि ये किस मकसद के लिए ये organizations यहाँ पे है, ये किस मकसद के लिए है, purpose या mission का statement का मतलब ये है। ये हमें एक organization culture बना के दे देता है, ये इसकी तरह हमें लेके जाता है कि किस तरह values organization के अंदर सेट किए जाते हैं। जो business करने जा रहा है तो उसने वहाँ पे कैसे values सेट होंगे, ऑर्गेनाइजेशन कैसा सोसाइटी को रिस्पॉन्ड करेगा, ये मिशन स्टेट में हमें ये बताता है। नेक्स्ट इज गोल। ए गोल इज अ डिजायर्ड रिजल्ट यू वांट टू अचीव एंड इज टिपिकली ब्रॉड एंड लॉन्ग टर्म। गोल है, ये हमें क्या बताता है, हमें डायरेक्शन दे देता है, एक डेस्टिनेशन हमें बता देता है कि हम ये चीज़ें हम हासिल करेंगे, लेकिन आपको रोड मैप नहीं बताता। रोड मैप के लिए हम ऑब्जेक्टिव की तरफ चले जाते हैं, कैसे वहाँ पर पहुँच जाएंगे, कोर्स ऑफ एक्शन क्या ले लेंगे, जो कि मेजरेबल हों, जो स्पेसिफिक हों। लेकिन गोल हमें सिर्फ वो डायरेक्शंस और डेस्टिनेशंस हमें ये बता देता है कि ये हमें अचीव करना है, ये लॉन्ग टर्म के लिए होता है। बाजी ऑथर्स गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को सिनोनिमसली इस्तेमाल किया है, लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंस भी है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। द सेकंड नेक्स्ट इज दैट इज ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स जिसे मैंने बताया कि ऑब्जेक्टिव ज़्यादा जो है स्पेसिफिक होता है, मेजरेबल होता है, और ऑब्जेक्टिव्स अचीवेबल होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स रिलेवेंट होते हैं और टाइम बाउंड होते हैं। तो इस तरीके से जो है वो ऑब्जेक्टिव्स को एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन जो ओवरऑल जो ऑर्गेनाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है उसको हासिल किया जाता है। इसकी नस्बत गोल इस तरह नहीं है, गोल एज सच मेजरेबल नहीं है, एज सच वो अचीवेबल नहीं है जो ऑब्जेक्टिव आपके होते हैं। लेकिन गोल सेट किया जाता है जो आपको डेस्टिनेशन और डायरेक्शन आपको बता देता है। वो एक ऑब्जेक्टिव में आप उसको बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक जो है ना वो आप छना पड़ता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ स्टैंडिंग प्लान इज स्ट्रेटजीज। स्ट्रेटजीज द डिटर्मिनेशन ऑफ बेसिक लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एन एंटरप्राइज
and the adoption of courses of action and allocation of resources to achieve these goals. जिस तरह मैंने बताया था कि स्ट्रेटेजी एक ग्रैंड प्लान होता है और ये जो है ये स्ट्रेटेजी ऑब्जेक्टिव्स को हासिल करने के लिए बनाए जाते हैं. इट इज़ अ वे टू अचीव ऑब्जेक्टिव्स. सपोज इसकी मिसाल मैं ये देना चाहूँगा कि कोई अपना वजन कम करना चाहता है तो वजन कैसे कम करेगा, ये उसको ऑब्जेक्टिव है कि टू रिड्यूस वेट. तो एक स्ट्रेटेजी ये है कि वो एक्सरसाइज करें, एक स्ट्रेटेजी ये है कि वो स्पोर्ट्स में रेगुलरली अपने पार्टिसिपेट करें, नेक्स्ट स्ट्रेटेजी ये है कि वो स्विमिंग करें, नेक्स्ट स्ट्रेटेजी ये है कि वो मेडिसिन ले लें, नेक्स्ट स्ट्रेटेजी ये है कि वो डाइटिंग करें. ये मुख्तलिफ स्ट्रेटेजीज हैं जो अपना करके अपना वेट रिड्यूस करते हैं. तो इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन अपने वहाँ से हासिल करने के लिए स्ट्रेटेजीज बनाता है. और स्ट्रेटेजीज क्या होते हैं, इसमें लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स जो है वो उनको डिटरमिन किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन के, और फिर कोर्स ऑफ एक्शन जो है वो लिया जाता है कि कोर्स ऑफ एक्शन जो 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 प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन लिया जाता है, और फिर एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज जो डेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अचीव दोस ऑब्जेक्टिव्स. द नेक्स्ट टाइप ऑफ प्लान इज पॉलिसीज. दीज आर जनरल स्टेटमेंट्स डेट गाइड थिंकिंग इन डिसीजन मेकिंग. पॉलिसीज जो हैं जो जनरल स्टेटमेंट होते हैं वो मैनेजर्स को डिसीजन मेकिंग में मदद दे देते हैं. सपोज एडमिशन पॉलिसी है कि एडमिशन देना है जो है मेरिट को एडमिशन देना है पॉलिसी. इसी तरह जो है सपोज परचेजिंग पॉलिसी है या सेल्स पॉलिसी है कि इतने जो है सेल्स में जो है 30% डिस्काउंट या 10% डिस्काउंट पे जाना है. तो ये पॉलिसी सेट किए जाते हैं परचेजिंग से लेके सेल्स लेते हैं. मुख्तलिफ से ऑर्गेनाइजेशन अपनी पॉलिसी सेट करते हैं जो ब्रॉड हो जाते हैं, टर्म में डिफाइन किए जाते हैं, स्टेटमेंट में डिफाइन किए जाते हैं. और ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होते हैं एज कम्पेयर टू रूल्स. रूल्स जो होते हैं यहाँ पे डिस्क्रिशनरी पावर होता है मैनेजर के पास, कुछ जजमेंट ले सकता है, अपना कुछ अख्तियार इस्तेमाल कर सकता है. लेकिन रूल में बिल्कुल डिस्क्रिशनरी पावर नहीं होता. रूल बस एक्शन और नॉन एक्शन वाली बात होती है. तो पॉलिसी जनरल स्टेटमेंट्स होते हैं मैनेजर को मदद दे देते हैं डिसीजन मेकिंग में. नेक्स्ट इज प्रोसीजर्स. स्टैंडिंग प्लान्स की ये भी एक किस्म है प्रोसीजर्स प्लान्स. इसमें दिस एस्टेब्लिश ए रिक्वायर्ड मेथड ऑफ हैंडलिंग फ्यूचर एक्टिविटीज एंड आर क्रोनोलॉजिकल इन ऑर्डर. एक तरीक़ेकार आपको स्टेप बाय स्टेप बताया जाता है. मसलन जो है एडमिशन प्रोसीजर है कि एडमिशन स्टूडेंट्स आके किस तरह करेगा कॉलेज के अंदर. तो पहला जो है वो प्रॉस्पेक्टस हासिल करेगा, उसके बाद प्रॉस्पेक्टस में फॉर्म फिल करेगा, फॉर्म फिल के बाद जो है जितने फॉर्म के साथ उसके डॉक्यूमेंट्स हैं वो लगाएगा. डॉक्यूमेंट्स लगाने के बाद अपना टेस्ट करके और आगे उसके जो फीस हैं वो उसके साथ चार्जेस हैं जो उसके, तो वो उसके साथ जमा करेगा. जमा करने के बाद जो है उसकी स्क्रूटनी होगी. स्क्रूटनी के बाद फिर वो मेरिट लिस्ट लगेगा. तो इस तरीके से जो है मुख्तलिफ स्टेप्स में से जा करके वो काम को किया जाता है. तो ये क्रोनोलॉजिकल आर्डर डेट वाइज होता है कि इस डेट पे ये है, दूसरे स्टेप पे या डेट पे ये है, तीसरे डेट पे स्टेप पे ये है. तो इस तरह ये चला जाता है प्रोसीजर्स. तो इससे आसानी होती है. मसलन जो है कोई ऑर्डर आता है तो मार्केटिंग डिपार्टमेंट हैंडल करता है, नेक्स्ट वो फाइनेंस डिपार्टमेंट को भेजता है, नेक्स्ट अकाउंटिंग डिपार्टमेंट को ताकि ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करे, नेक्स्ट वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास चला जाता है. प्रोडक्शन डिपार्टमेंट जो है वो या उसको शुरू से बनाता है या स्टॉक में अगर है तो वहाँ से रिलीज करता है. फिर आगे वो चला जाता है ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के पास जहाँ से उसकी मोड ऑफ डिलीवरी को देखा जाता है कि कैसे उसको डिलीवर किया जाए. तो ये मतलब स्टेप्स में से जा करके उस काम को किया जाता है. तो ये इसको प्रोसीजर प्लान कहा जाता है. ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होना ज़रूरी है.
Next type is rules. Rules are very specific statements. They define an action or non-action. Also, rules allow for no flexibility at all. They are final. जिस तरह मैं पॉलिसी में बताया था कि पॉलिसी थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होते हैं लेकिन रूल्स बहुत स्पेसिफिक स्टेटमेंट होते हैं जहाँ पे एक्शन और नॉन एक्शन वाली बात हो जाती है और ये ऑपरेशनल लेवल पे इसको बनाए जाते हैं। तो रूल में जो है जिस तरह है डिसिप्लिनरी रूल, तो डिसिप्लिन को हर हालत में यूनिफॉर्म पॉलिसी है, यूनिफॉर्म मतलब स्टूडेंट्स यूनिफॉर्म में आना है पॉलिसी है। तो रूल्स उसके अंदर लिखा हुआ है कि जो स्टूडेंट्स यूनिफॉर्म में नहीं रहेगा बस उसको जो है पनिश करना है उसको, इस लाइन पे लेके ट्रैक पे लेके आना है कि वो यूनिफॉर्म पे आ जाए। तो यहाँ पे एक्शन लेना है या एक्शन नहीं लेना है उस पर मैनेजर की अपनी डिस्क्रिशनरी पावर नहीं होगी, ये एक स्टैंडर्ड सेट किया जाता है रूल्स के अंदर। तो वो बहुत स्पेसिफिक होते हैं, स्पेसिफिक और जो नॉन फ्लेक्सिबल होते हैं। और नेक्स्ट इज दैट इज मेथड्स। दीज आर वेरी स्पेसिफिक एंड डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस ऑन हाउ द एम्प्लॉइज मस्ट परफॉर्म एवरी टास्क इन द प्लान प्रोसीजर्स। यहाँ पे जो है हिदायत दी जाती है कि एक एम्प्लॉय अपना जो काम है उसको कैसे परफॉर्म करेगा, मुख्तलिफ ये स्टेप्स में ये उसको काम बताया जाता है कि उसको ये करना है, ये करना है, इस तरह से काम पूरा किया जाता है। हिदायत पर मुश्तमिल होता है तो उसको जो है इंस्ट्रक्शंस पर मुश्तमिल होता है ताकि काम सही तरीके से एफिशिएंट और इफेक्टिव तरीके से हो जाए, उनको मेथड्स प्लान कहा जाता है। डियर स्टूडेंट्स, ये थे स्टैंडिंग प्लान से रिलेटेड। अभी आते हैं सिंगल यूज प्लान्स। सिंगल यूज प्लान्स को स्पेशल प्लान्स या एडहॉक प्लान्स भी कहा जाता है जो सिर्फ एक ही मरतबा इस्तेमाल होते हैं, उसके बाद अगर जरूरत पड़े तो दोबारा रिक्रिएशन की जाती है। A set of activities aim to achieve specific goals within specific budget and time and are not repeated. Single use plans ऐसी activities पे मुश्तमिल होता है जो specific goals को achieve करने की कोशिश करता है और एक खास budget और एक time frame के अंदर रहते हुए, और जब ये गोल पूरा हो जाए, ऑब्जेक्ट पूरा हो जाए तो उसको रिपीट नहीं किया जाता है। इसकी मिसाल जो है प्रोग्राम्स हैं और बजट है और प्रोजेक्ट को भी इसमें कंसिडर किया जाता है सिंगल यूज प्लान। तो प्रोग्राम्स जो है इसके बारे में मैं अथर बता रहा है, इट मीन्स ए कॉम्प्रिहेंसिव प्लान लाइंग डाउन द व्हाट हाउ हु एंड व्हेन आफ्टर कंप्लीशिंग ए स्पेसिफिक जॉब। एडवर्टाइजिंग प्रोग्राम, ट्रेनिंग प्रोग्राम, प्रोग्राम एक ऐसा प्लान है कि जिसमें पॉलिसीज भी होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स गोल्स भी होते हैं, जहां पे रूल्स भी होते हैं, जहां पे प्रोसीजर भी होता है, और इसके अंदर रहते हुए एक जो है काम को पूरा करने की कोशिश की जाती है। जिस तरह एडवर्टाइजिंग प्रोग्राम है, एडवर्टाइजिंग करना है, एडवर्टाइजिंग मीन्स कि कंज्यूमर्स कस्टमरों को अट्रैक्ट करना है कंपनी की तरफ, कंपनी के प्रोडक्ट्स को डिमांड को बढ़ा करके कंज्यूमर के सामने पेश करना है। तो क्या है, तो इसके अंदर जो है गोल है, गोल क्या है कि अट्रैक्शन ऑफ कंज्यूमर्स की सेल बढ़ जाए, एडवर्टाइजिंग का मतलब कंज्यूमर ज़्यादा ले लें और प्रोडक्शन की डिमांड बढ़ जाए, प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ जाए, इसका गोल ऑब्जेक्टिव है। और इसको मुख्तलिफ स्टेप्स में से प्रोसीजर है कि मुख्तलिफ स्टेप्स में से इसको किया जाएगा और एक ख़ास टाइम पीरियड के अंदर किया जाता है। और इसके अंदर जो है एक मेथड भी होता है कि एक जो एम्प्लॉय जो एडवर्टाइजिंग कर रहे होते हैं उनको इंस्ट्रक्शंस डायरेक्शंस दिए होते हैं कि डायरेक्शन में काम करके इस तरह करो। और तो उन पे होते हुए उसको पूरा किया जाता है जिससे हम कहते हैं कि प्रोग्राम प्लान्स, जैसे सिंगल यूज प्लान में इसको शुमार किया जाता है। ट्रेनिंग प्रोग्राम है, एक ख़ास मकसद के लिए होता है, एक ख़ास टाइम पीरियड के अंदर होता है और ख़ास मकसद के लिए होता है। इसके अंदर मुख्तलिफ स्टेप्स में से जा करके उसको पूरा किया जाता है, जब हो जाए तो वो पूरा हो जाता है, उसको हम कहते हैं सिंगल यूज प्लान। नेक्स्ट है बजट। इट इज अ स्टेटमेंट ऑफ एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स एक्सप्रेस्ड इन न्यूमेरिकल टर्म्स। इट इज सच ए प्लानिंग विच प्रोवाइड्स डिटेल्स अबाउट एस्टिमेटेड मनी, मटेरियल, टाइम एंड अदर रिसोर्सेज फॉर द अचीवमेंट ऑफ प्री डिटरमिंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स। डियर स्टूडेंट्स,
बजट जो हमें इनकम और एक्सपेंसेस के बारे में बताता है कि कितना इनकम है और एक्सपेंसेस कितना है, और तो हम सेट करते हैं बजट कि 6 महीने के लिए, 3 महीने के लिए, या साल के लिए किसी खास मकसद को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पर रिसोर्सेज एलोकेट किए जाते हैं उस टाइम के अंदर, उस 5 महीने या 6 महीने या साल के अंदर उस मकसद को पूरा करने के लिए। तो वो जगह एलोकेट किया जाता है इनकम और एक्सपेंसेस इन चीज़ों को देखते हुए। तो ये बजट जो है एक कंट्रोलिंग टेक्निक भी है और एक प्लानिंग एक टाइप ऑफ प्लान भी है। तो बजट जो है ये भी एक जब हो जाए, उस मकसद पूरा हो जाए तो भी ख़त्म हो जाता है। तो ये एक ऑल्सो टाइप ऑफ सिंगल यूज प्लान। इसी तरह प्रोजेक्ट होता है खास टाइम, 6 महीने या साल या 2 साल के लिए प्रोजेक्ट को लॉन्च किया जाता है। उसके बाद एक खास बजट उसके साथ टाइम के अंदर उसको पूरा किया जाता है, उस तरह जो है वक्त पसीर हो जाता है। तो ये आज का टॉपिक था। इंशाल्लाह ताला जो उम्मीद है आप अपनी कोशिश करेंगे। तो जाते जाते सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।